रात के 2 बजे राहुल के फोन पर एक अनजान नंबर से कॉल आया। डरते डरते उसने कॉल उठाई। दूसरी तरफ से उसकी ही आवाज आई, मत उठाना ये कॉल, मैं मर चुका हूं। राहुल घबरा गया। उसने तुरंत कॉल काट दिया, लेकिन तभी उसके कमरे का दरवाजा धीरे धीरे अपने आप खुलने लगा और बाहर खड़ा था वही राहुल, खून से लथपथ। फोन फिर से बजा। स्क्रीन पर लिखा था इनकमिंग कॉल यू। इस बार राहुल ने डरते हुए आईने में देखा और पीछे कोई खड़ा था।